स्वागत है हमारे ऑल ओवर इंडिया अल्ताफ फन चैनल में। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारा क्रेडिट कार्ड आ चुका है। जो हमने 6 महीना क्रेडिट कार्ड यूज़ किया वो क्रेडिट कार्ड हमारा लॉस हो गया था, गुम गया था। कोरियर के थ्रू हमारा दूसरा क्रेडिट कार्ड आ चुका है, उसको मैंने अप्लाई किया था। इसकी आज करेंगे हम अनबॉक्सिंग। चलते हैं, देखते हैं। ये फटा हुआ था, ये नहीं फटा, इसको फाड़ते हैं। सही से सामने, आपके सामने इसको खोलेंगे। तो उल्टा साइड से हम खोल दिए इसको। चलिए अच्छी अनबॉक्स खोलते हैं इसको आपके सामने ही। ये पैकिंग बहुत हार्ड रहता है इसका, जो वो साइड से नहीं खुलना था, ये साइड से खोल के देखते हैं। जैसा कि देख रहे हैं आप, इक्वा गोल्ड क्रेडिट कार्ड इसका नाम है, जो एफडी के अगेंस्ट ये कार्ड मिलता है। कोई सिबिल स्कोर नहीं, कोई कुछ नहीं, आप ये कार्ड आराम से ले सकते हैं। के सामने इसको खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या है। पैकिंग बहुत ही हार्ड है इसका। क्या आप देख सकते हैं, ये हमारा खुल गया है। खुल जा सिम सिम, आप देख सकते हैं ऐसा के सामने ही लेते हैं। जैसे देख रहे हैं आप कि ये बैकग्राउंड चेंज हो गया है, क्योंकि लाइट कट गया था यहाँ पे से, इसलिए हमको कहीं और आना पड़ा। चलिए इसको निकाल लेते हैं, क्या इसके अंदर है। ये रहा हमारा ये, और देखते हैं इसमें क्या है। ये रहा, एक बुक मिला है। ये बुक तो नहीं है, पेपर कह सकते हैं। और इसमें एक नया ऑप्शन मुझे देखने के लिए मिल रहा है, पे बैक का ऑप्शन। जिससे पहले मैं 6 महीने तक यूज़ किया, उसमें ऑप्शन नहीं था। जब ये कार्ड गुम गया तो इसमें एक दोबारा मैं जब कार्ड के लिए अप्लाई किया तो इसमें नया ऑप्शन आ चुका है। बगैर पिन कार्ड का आप 2000 रुपीज़ निकाल सकते हैं। ये देख लीजिए यहाँ पे। तो लगता है साइड में जाते हैं कार्ड के इधर। ये रहा हमारा कार्ड। हम देख रहे हैं किसको, हमको इसको हाइड करना पड़ता है। आप समझते हैं, रीजन सिक्योरिटी रीजन होता है कुछ। देख सकते हैं ये 28,000 लिमिट है। 200 रुपये आप निकाल सकते कैश। और मैंने 35,000 का लिमिट ये एफडी कराया था। ये कार्ड आपको एफडी एजेंसी कार्ड मिलेगा आपको, बहुत ही अच्छा कार्ड है। आप एफडी करा के कार्ड ले सकते हैं। आप 25,000 की एफडी कराएंगे तो 20,000 आपको लिमिट मिलेगा कार्ड का। देखिए पीछे भी ये जो फीचर आपको दिख रहा है, ये नया फीचर आया है, ये पहले कार्ड में नहीं था। और बहुत ही अच्छा फीचर है ये। आप 2000 रुपीज़ निकाल सकते हैं मशीन से। आपको सिर्फ दूर से दिखाना ही पड़ेगा आपको। ये वाईफाई जैसा एक लोगो बना हुआ है। ये बहुत ही अच्छा कार्ड में सिस्टम दे दिया गया है। और आप देख सकते हैं भी। और आप ये कार्ड आपको बोलते हो, ये कार्ड आप बहुत ही अच्छा कार्ड है। एफडी एजेंसी से कार्ड लेके 6 महीना यूज़ करने के बाद आप दूसरा कार्ड अप्लाई कर सकते हो, उसकी अच्छी खासी लिमिट आएगी। और आगे वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 महीना यूज करने के बाद हमारा सिबिल कितना बना, वो भी अगली वीडियो में हम बात करेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दे। अब कोई सुझाव हो तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करें, मैं उसका जवाब आपको दूंगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।